मैं हूं दीपक और आज मैं जा रहा हूं अमरकंटक ब्रजराज और लोकेश भाई के साथ। और हम सुबह के 5 बजे निकल रहे हैं। तो अभी सुबह हो चुका है और भाई लोग बाहर ही खड़े हैं। ये भाई खड़ा हुआ है, लोकेश भाई आ रहा है। पानी थोड़ा थोड़ा गिर रहा है और हम लोग निकल चुके हैं। आज नहीं देख रहा है पानी गिर रहा है कि ओला गिर रहा है, बस निकल चुके हैं घूमने के लिए। भाई लोकेश भाई भी आ गए हैं। क्या हाल चाल भाई? सब बढ़िया भैया। चलते हैं अभी यहाँ से रतनपुर से पेंड्रा रोड से अमरकंटक, तो लगभग 150 किलोमीटर पड़ेगा और निकल पड़े हैं। तो चलिए आपको लेकर चलते हैं अमरकंटक। अमरकंटक रोड में ही काली ग्राम आश्रम है। यहाँ पर काली मंदिर है। यहाँ पर भी आप घूमने के लिए जा सकते हैं। यहाँ पर लगभग 20 फीट ऊंचा शिवलिंग है। यहाँ पर गाय, कुत्ता और बिल्ली खेल रहे थे। मैं भी देखकर बहुत खुश हुआ, तो मैं भी साथ में थोड़ा देर खेलने लगा। इस आश्रम में आपको गर्मी में भी आपको ठंडी लगेगा और बारिश में पूरा आश्रम धुंध ही धुंध हो जाता है। दोस्तों, यह कबीर चबूतरा का वट वृक्ष नहीं है, पर रास्ते में यह वट वृक्ष पड़ा जो बहुत ही अच्छा था, तो मैं सोचा आपके बीच इसे ज़रूर शेयर करूं। कबीर चबूतरा केवल धार्मिक पर्यटन स्थल नहीं है, यह प्रकृति प्रेमियों के लिए भी सबसे अच्छी जगह है। यहाँ आने से आपको प्रकृति से प्यार हो जाएगा। साल पेड़ों का सरसराहट, झिंगुर की आवाज़, पक्षियों की चहचहाहट आपके तन मन को ऊर्जा से भर देगा। दोस्तों, हम पहुँच चुके हैं कबीर चबूतरा। नर्मदा मंदिर से 5 किलोमीटर की दूरी पर है। यह अमरकंटक का प्रमुख पर्यटन स्थल में से एक है। यहाँ के कबीर कुंड में प्रातःकाल इसका पानी दूधिया हो जाता है, इसलिए इसे दूध धारा भी कहा जाता है। यहाँ प्रमुख स्थल हैं कबीर कुटीर, कबीर कुंड, कबीर चबूतरा और कबीर वट वृक्ष। तो चलिए आपको लेकर चलते हैं कबीर वट वृक्ष के पास। यहाँ के लिए आपको कुछ दूर पैदल जाना होगा। यहीं पर कबीरदास जी ने कठोर तप कर सिद्धि प्राप्त की थी, इसलिए इस जगह का नाम कबीर चबूतरा पड़ा। यहीं पर कबीरदास जी व सिख गुरु नानक देव जी मिले थे और आध्यात्मिक चर्चा किए थे। सच में यह मिलन का अद्भुत स्थल है। सो दोस्तों, हम पहुंच चुके हैं वट वृक्ष के पास में और इसकी लताएं बहुत दूर दूर तक फैली हुई है।
कबीरदास जी के अलावा भी यहाँ पर कई संत और गुरु यहाँ पर आए। ओशो सिद्धार्थ औलिया जी ने अपने प्रथम शिष्यों को यहाँ पर दीक्षा दिए थे और 2016 में मैं भी यहाँ से दीक्षा लिया था। यहाँ आने मात्र से ही आपको ऊर्जा का एहसास होगा। दोस्तों आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसा लगा आपको यह वीडियो। शेयर करें अपने दोस्तों के बीच, अपने फैमिली के बीच, जो घुमक्कड़ हैं, जो प्रकृति प्रेमी हैं, उन तक यह वीडियो को पहुँचाएँ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा लीजिए। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय हिंद।